बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बाजी परवीन और आप देख रहे हैं बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। आज की वीडियो में मैं आपको जो नुस्खा बताने वाली हूं और बीमारी जो है उसमें खर्राटे। खर्राटे जो हैं जो मर्द और औरतें दोनों लेते हैं, इसमें जो है दूसरा जो बंदा साथ में सोया होता है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। वो कहता है कि ये खर्राटे ले रहा है, मैं इस कमरे में सोना ही नहीं। अगर किसी पास कमरे कम है तो वो कहाँ जाए, तो इसलिए आप खर्राटों का इलाज कीजिए, कमरे नहीं तब्दील कीजिए और परेशान नहीं होना। अब आपने क्या करना है कि जो चीज़ें लेनी है खर्राटे दूर करने के लिए, वो मैं आपको बताने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए ताकि आपको हर वीडियो सबसे पहले मिल सके और अपना घर बैठे ही इलाज कर सकें। और बेहतरीन नुस्खा है, आजमूदा है, आप भी इस्तेमाल करके देखिएगा। इसमें जो है आपने करना है क्या है, रीठे के छिलके आपने ले लेने हैं। ये रीठे के छिलके हैं, इसको आपने अंदर से जो है इसकी गुठली वो नहीं, रीठे के छिलके आपने लेकर आपने इसका इस्तेमाल करना है, वो मैं आपको बताऊंगी। ये रीठे आपको आसानी से पंसार की दुकान से मिल जाएंगे। उसके बाद आपने अमरतास की फली, अमरतास की जो फली है इस तरह की होगी, इसका अंदर के जो बीज हैं और ये गूदा जो अंदर का है ये आपने लेना। इसको तोड़ना ज़रा थोड़ा सख्त होता है, ये ज़रा तोड़ने के बाद आपको ये अंदर से बीज इसके आपको मिलेंगे। इसके बीज और अंदर के जो हिस्सा आपने ये निकाल कर ये आपने क्या करना है, 1 गिलास पानी में इनको उबालना है। दोनों चीज़ों को आपने क्या करना है, 4 या 5 आपने जो है जो रीठे के छिलके हैं ये आपने ले लेने हैं। और उसके बाद आपने क्या करना है, अमरतास की फली आपने 1 चम्मच ले लेनी है। 1 चम्मच लेकर आपने 1 गिलास पानी में इनको उबालना है। उबाल के आपने सिर्फ क्या करना है, गरारे करने हैं छान कर। आप ये देखेंगे तो इतना अच्छा नुस्खा है, और जो मरीज़ है जो खर्राटे ले रहा है उसके कुछ ही दिनों में खर्राटे आना बंद हो जाएंगे और वो सुकून से सोएगा भी, और दूसरा जो साथ वाला बंदा है वो भी परेशान नहीं होगा। तो ये जो नुस्खा है बहुत ही आजमूदा है, बहुत लोगों ने इस्तेमाल किया, उनको फ़ायदा हुआ। आप भी इस्तेमाल कीजिएगा, इंशाल्लाह ताला आपको भी बहुत जल्द फ़ायदा होने वाला है। तो मज़ीद रहने के लिए विज़िट करें मेरी वेबसाइट है bajiparveen.com। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। इंशाल्लाह ताला फिर मिलते हैं, नई खास वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर होंगी। इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह निगहबान।